आवाज़ सुन सकते हो। चल रहा है एकदम बिंदास, गरम गरम हवा दे रहा है। स्नैपडील से एक और प्रोडक्ट आ चुका है, तो आज हम इसकी भी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये देख सकते हो स्नैपडील। तो चलो इसको काटते फिरते हैं, फाड़ते हैं, चीर हरण करते हैं इसका, देखते हैं क्या निकलता है। कट भी नहीं रहा है तो ये निकल गया। ये निकल रहा है इसमें से। एक सेकेंड, इसको थोड़ा और ओपन करते हैं। ये निकला। चलो इसको रखते हैं बगल में। और इसके अंदर निकला हेयर ड्रायर और एक कंघी, जो भी कंघा जो भी बोलते हो आप लोग, तो कंघी बोलते हैं। तो चलो इसको भी ओपन करके देखते हैं चलता है कि नहीं चलता है। चलेगा काहे नहीं। ये तो मेरा है, बिल नहीं दिया यार इसमें। चलो इसको ओपन करते हैं। एक सेकेंड। बॉक्स का और ये निकल चुका है। ये देख सकते हो। इसको चालू करके देखेंगे अभी चलता है, कैसा चलता है। ठीक है, चलो इसको चालू करके देखते हैं। ये लगाया मैंने प्लग, ये चालू किया, आवाज़ सुन सकते हो। चल रहा है एकदम बिंदास, गरम गरम हवा दे रहा है। बढ़िया हेयर ड्रायर तो एक नंबर चल गया। एक और चीज़ है, इसको भी चलो ओपन कर लेते हैं। टन टन। ये भी बहुत अच्छा है। और ये जो है ड्रायर है, ये है नोवा का, 1000 मेगावाट का, 1000 वाट, देख सकते हैं।